तो तोप का सामने में रुको, एक का सामने में, तुम आगे बढ़ो। कहाँ है? हाँ। नो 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 नो। गलत बात है भाई, सब नहीं करना चाहिए। नहीं मार क्या भाग जा रही, गलत बात है। फिर आ गए सब राज्य खुश है। मैडम किसी से पूछ ले रहे, एक्सक्यूज मी, ये बोल रहे ये बाहर जाने का रास्ता किधर, मैंने एग्जिट ऐसे आप लोग मार पूछ ले रहे किसी से। एक मिनट, एक्सक्यूज मी, ये बोल रहे एग्जिट गेट क्या इधर है? हाँ सामने का तरफ में ही है। अरे ये आइलैंड का इधर है। हम ये सब गलत बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए। नो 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 नो। क्या किएगा? बेटे बेटा मौज कर दी, मौज कर दी वाह बेटे। एक्सक्यूज मी, ये बोल रहे ये सफारी पार्क, ये आपको पता है क्या सफारी पार्क जाने का रास्ता किधर? नो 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 नो। मजा आया। कोई देखिए मतलब सो जा, आँखों के नीचे से काजल चुरा लूं मैं, ऐसी सफाई है मैं। इधर है, लेकिन हमको इधर जाना है। वैसे आप बहुत क्यूट हो, पता है आपको। चल झूठा। थैंक यू बताने के लिए। हाय तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे। किधर? राइट साइड। थैंक यू। मैं तो डर की। हाथ क्यों लगा? भाई हम लोग ऐसे ही थैंक यू बोलते हैं। नहीं ऐसे थैंक कैसे क्या बोलते हैं? ऐसे कोई थैंक्स नहीं बोलता भाई। गाल पे हाथ दे दिया। सॉरी भाई। हरामी मानुस 2 दिन में पलट गया। वाह। लेकिन ऐसा मत करो, गुस्सा मत होइए, वहाँ पे कैमरा लगा। आपने जो काम प्रैंक कर रहे थे, गुस्सा मत होइए, गुस्सा मत होइए, कैमरा लगा।